Hello, my dear students. Welcome in another video lecture of our economic entomology paper. In this video lecture, we will continue to discuss our last household pest that is included in your syllabus is silverfish. So silverfish is the last one. First, I will explain you about the morphology. So let us go for that. Okay, when we talk about the morphology, then silverfish are really very small and minute insects. They are wingless insects, as we all know that they are just the insects belonging to the order Thysanura, and Thysanura is the order where wingless insects are included. It is having a silvery color and a fish-like appearance. That's why it is called as silverfish commonly, but the actual name or scientific name of this is Lepisma saccharina. As it is just silvery in nature, but its early growth stages, it is whitish in color, and when it grows up completely, then it gets this silvery gray color, which just make it to name it as a silver fish. Silverfish are actually insects with long antennae. They are having well-developed compound eyes. Their mouth is prognathous type of mouth. They have well-developed crawling legs, and they have anal sursi. There are two anal sursi and one terminal. One terminal that filament is there. Okay, they have two anal sursi and one will be terminal filament is there. So this is how its morphology is, and as it is so short or so small insect, minute insect, it just measures about 13 to 25 mm only. Okay, its length is, or it grows from 13 to 25 mm only. So this is very minute insect. So let us talk about its damaging nature. Okay, when we talk about the consumption or feeding habit of these silverfish, is they consume matter that is containing polysaccharides. ऐसे matter पे वो feed करते हैं जिसमें polysaccharide हो, या फिर जो adhesive होते हैं, adhesives in sense के जो gluing material या जो sticking materials होते हैं जिनमें dextrin होता है, वो type का वो material वो consume करते हैं. And this is how they also feed on the books, binding. They feed on carpets, clothing. They feed on coffee, dandruff, glue, hairs. They even feed on some paints. They feed on paper. They feed on photos, plasters, and sugar, etc. So this is how they feed on the variety of things present in the house or any home. एंड दे ऑल्सो डैमेज वॉल पेपर्स. अभी वो वॉल पेपर्स को कैसे डैमेज करते हैं, तो जो स्टिकिंग, अभी मैंने बोला कि जो अधेजिज होते हैं वो कंज्यूम करते हैं. सो दीज अधेजिज एट द टाइम ऑफ फीडिंग दीज अधेजिज, उसको खाने के चक्कर में वो क्या करते हैं, वॉल पेपर्स को भी डैमेज कर देते हैं. दे जस्ट कॉज डैमेज टू द वॉल पेपर्स ऑल्सो. ओके, दे डोंट कॉज एनी कंटेमिनेशन, या फिर कोई सॉरी, दे डोंट कॉज एनी डिजीज, और दे डोंट ट्रांसमिट एनी डिजीज, बट दे कॉज कंटेमिनेशन. वो कहीं भी डम डैम प्लेस जहाँ पे हो, वहाँ पे वो सेटल डाउन हो जाते हो, और वहाँ वो अपना जो लाइफ है वो कंटिन्यू करते हैं और रहते हैं वहाँ पे. दे ऑल्सो जस्ट डैमेज टेक्सटाइल्स और टेक्सटाइल आर्ट्स, एंड दे डैमेज द वुडन मटेरियल, और दे डैमेज द कारपेट्स ऑल्सो. एंड उनका जो हाउस होल्ड पेस्ट होने का कंसिडरेशन है, या उनको हाउस होल्ड पेस्ट इसलिए बोला जाता है जस्ट बिकॉज के वो जो भी चीज़ें हैं, हाउस होल्ड चीज़ें, उन सबको डिस्ट्रक्ट करते हैं और उन पर कंजम्पशन करते हैं. यहाँ पे देख सकते हो, दिस मच पोर्शन दे हैव फीड ऑन जस्ट बिकॉज दे आर हैविंग बाइटिंग एंड चीविंग टाइप ऑफ माउथ पार्ट्स. दैट्स वाई दे आर जस्ट एबल टू डिस्ट्रक्ट दिस wooden material. Maybe it's a wooden material, or it may might be a carpet. And they also just prefer to live in a book which are not in use,
and they just even feed on the papers of those books. They just destruct that particular books, and they destruct the property inside the home. That's why they are considered as a household pest. Now let us just go for the control measures, how to control them. So first of all, you should just keep the cleanliness. The bookshelves should be clean, and any area where you can just think that they could just prefer to live in, और जैसे जो मॉइस्ट या डैम्प एरिया होता है, जहाँ पे ह्यूमिड लगता है कि जहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी, जैसे शेल्फ के कॉर्नर्स वगैरह है, वहाँ पे क्लीनलीनेस रखना बहुत ज़रूरी है. एंड जो बुक्स वगैरह है उनको यू कैन जस्ट गिव देम अ सन लाइट, और यू कैन जस्ट एक्सपोज देम टू द सन लाइट. अगर वो रेगुलर यूज़ में ना हो तो कुछ टाइम के बाद उनको सनलाइट में रखना चाहिए, सो दैट कि उसके अंदर जो भी सिल्वर फिश वगैरह है वो निकल जाए, या फिर अदर इंसेक्ट्स भी अगर उस पर इन्फेस्टेशन कर रहे हैं तो वो निकल जाए. एंड जो और ट्रिक्स है, तो यू कैन यूज़ पॉइजन ग्लू, क्योंकि वो ग्लू पे फीड करते हैं. ये हमने बोला कि जो भी एडहेसिव वाली चीज़ें होंगी, जो स्टिकिंग करने वाली चीज़ें होंगी, उस पर वो फीड करते हैं, तो ये पॉइजनस ग्लू. अब ये प्रिपेयर भी किया जा सकता है घर पे, तो हाउ यू कैन प्रिपेयर इट. सो यू कैन यूज़ व्हीट फ्लोर, जो गेहूं का आटा होता है वो यूज़ कर सकते हो, 200 mg. इसके साथ यू कैन ऐड द सोडियम फ्लोराइड उसमें ऐड कर सकते हो, ऑफ अबाउट 16 mg. फिर इसमें आपको ऐड करना है पाउडर्ड शुगर, जो होगी 10 mg. एंड लास्टली यू हैव टू ऐड द पाउडर्ड कॉमन सॉल्ट, जो कॉमन सॉल्ट होता है वो ऐड करना है, अबाउट 5 mg. सो बाय मिक्सिंग ऑल दिस, व्हीट फ्लोर 200 mg, सोडियम फ्लोराइड 16 mg, पाउडर्ड शुगर 10 mg, एंड पाउडर्ड कॉमन सॉल्ट 5 mg, बाय मिक्सिंग ऑल दिस यू कैन जस्ट फॉर्म अ पॉइजन ग्लू, प्रिपेयर कर सकते हो. एंड यू कैन यूज़ इवन दैट स्टिकी ट्रैप्स, या फिर कोई और टाइप के बेट्स यूज़ कर सकते हो. अभी स्टिकी ट्रैप को भी बनाने के लिए यू कैन जस्ट यूज़ अ पेस्ट ऑफ फ्लोर, किसी भी आटे का आप पेस्ट ले लो, और उसके साथ में थोड़ा सा पानी ऐड कर दो, एंड ऐड बोरिक एसिड इनटू इट, उसमें बोरिक एसिड ऐड कर दो. यू विल हैव योर दैट स्टिकी मटेरियल प्रिपेयर्ड, और यू हैव टू जस्ट पेंट दैट स्टिकी मटेरियल ऑन एनी कार्डबोर्ड, एंड यस, हियर यू हैव द स्टिकिंग ट्रैप रेडी फॉर यू टू कैच द सिल्वर फिश. अदर देन दैट यू कैन जस्ट स्प्रिंकल और डस्ट आउट द बोरिक एसिड डायरेक्टली इन टू द क्रैक्स, और वेर एवर यू कैन जस्ट फील दैट दे कुड बी हाइड दैट, और दे कुड बी हाइड एट दैट प्लेस, सो यू कैन जस्ट डू दैट. एल्स देन दैट यू कैन इवन स्प्रे 5% ऑफ मिलाथियोइन इज ऑल्सो इफेक्टिव फॉर सो एज टू गेट रिड ऑफ फ्रॉम सिल्वर फिश. ओके, दिस इज 5% ऑफ मिलाथियोइन. ओके, मिलाथियोइन, एंड इवन यू कैन यूज 5% ऑफ सोल्यूशन ऑफ दैट बोरिक एसिड इन वाटर. ओके, 5% ऑफ बोरिक एसिड सोल्यूशन विच यू कैन यूज इन water. So this is how you can use different type of methods so as to get rid of from the silver fish. And this is how here your another pest ends up. Hopefully you have understood it. So thanks for watching. Have a nice day.